यह इलेक्ट्रिक बोर्ड 2 5 पिन सॉकेट, 3 स्विच, एक इंडिकेटर, एक फ्यूज और एक बटन होल्डर का इलेक्ट्रिक बोर्ड है। इस वीडियो में हम इस बोर्ड की वायरिंग करने का तरीका जानेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इस 5 पिन सॉकेट का कनेक्शन इस स्विच के साथ करना है। इस 5 पिन सॉकेट का कनेक्शन इस स्विच के साथ करना है। इस बटन होल्डर का कनेक्शन इस स्विच के साथ करना है। फ्यूज, इंडिकेटर, इस स्विच का करंट वायर इस 5 पिन सॉकेट के एल वाले भाग के साथ जोड़ना है। इस स्विच का करंट वायर इस 5 पिन सॉकेट के एल वाले भाग के साथ जोड़ना है। बटन होल्डर का करंट वायर इस स्विच के साथ जोड़ना है। फ्यूज के नीचे वाले टर्मिनल से एक करंट का वायर लेके इंडिकेटर के साथ जोड़ना है और इंडिकेटर से करंट का वायर लेके स्विच के नीचे वाले टर्मिनल के साथ जोड़ना है। बटन होल्डर का न्यूट्रल वायर 5 पिन सॉकेट के न्यूट्रल के साथ जोड़ना है। 5 पिन सॉकेट के न्यूट्रल से न्यूट्रल वायर लेके दूसरी 5 पिन सॉकेट के न्यूट्रल के साथ जोड़ना है। दूसरी 5 पिन सॉकेट के न्यूट्रल से वायर लेके इंडिकेटर के न्यूट्रल के साथ जोड़ना है। इस बोर्ड से जो मेन लाइन के वायर लेने हैं, करंट का वायर फ्यूज के ऊपर वाले टर्मिनल से लेना है और न्यूट्रल का वायर इंडिकेटर के न्यूट्रल से लेना है।